वंदे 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 वंदे। बहुत धन्यवाद। माननीय प्रधानमंत्री जी, आपके आशीर्वादों के लिए, आपके उद्बोधन के लिए और आज निवासियों को आपने 29,500 करोड़ की जो योजनाएं दी हैं सौगात स्वरूप, बहुत बहुत आभारी हैं आपके पास। जोर डालने से आपके नाम माननीय प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद और धन्यवाद। इसी के साथ मंच पर उपस्थित सभी माननीय बहनों का, माननीय मंत्रीगण, माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय